अस्सलामुअलैकुम। आज जो हमारा लेटर हमने पढ़ना है जिसकी साउंड वो है एफ़। एफ़ जो होता है ये लेटर का नेम है और इसकी साउंड हमने बच्चे को सिखानी होती है। लेटर का नेम नहीं सिखाना, जस्ट लेटर की साउंड सिखानी है। यहाँ पर एफ़ की साउंड कैसे अदा होगी, जो आपके ऊपर वाले सामने वाले दो दांत होते हैं उनको आपने निचले होंठ के ऊपर रखना है और आवाज़ अदा करनी है। अब इसे बच्चे को कैसे पढ़ाएंगे, बच्चे को पहले पिक्चर का नेम पढ़ाएंगे, उसके बाद आपने बच्चे को साउंड पढ़ानी है। यानी इस तरह पढ़ाएंगे, पहले पिक्चर का नेम लेंगे और बच्चे से पूछेंगे इसकी इनिशियल साउंड क्या आ रही है। या पढ़ाने के बाद एक दफ़ा तो आप जब दोबारा रिवीजन करवाएं, बच्चे से रिपीट करवाएं, तो उससे पूछें कि अब आप बताओ कि जब आपने फ़ैन बोला है तो इसकी पहली आवाज़ या इनिशियल साउंड क्या आ रही है। जैसे फ़ैन, फिश, फ्लावर।